साथियों नमस्कार। आप टीवी में समाचार सुनते होंगे, अखबार पढ़ते होंगे, तरह तरह की समस्याएं अखबारों में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सुनाई दिखाई देती होंगी। दशकों से बस समस्याएं आती हैं चली जाती हैं, चाहे भ्रष्टाचार की समस्या हो, चाहे अपराध की समस्या हो, चाहे कानून व्यवस्था की समस्या हो, चाहे जिस तरह की समस्या हो, बस आती हैं, चर्चा का विषय बनती हैं और चली जाती हैं। कोई ठोस निदान न कहीं दिखता है और न कहीं राजनीतिक विमर्श में होता है, न सामाजिक विमर्श में होता है। मान लीजिए सड़क है, 2 दर्जे की बन गई, ठेकेदारों ने, इंजीनियरों ने और अधिकारियों ने पैसा खा लिया, तो बस अखबार में छोटी सी न्यूज छप जाएगी, बात खत्म। अगली बार क्या होगा कि पानी टंकी बनी और उसका पैसा खा डाला गया, उसमें पानी चूने लगा, वो बेकार हो गई, उसमें क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। किसी भी तरह का कुछ भी होता है, कहीं दंगा हो गया, बस बात आएगी, दब जाएगी कुछ दिन बाद। कोई सार्थक ना तो बहस होती है पॉलिटिकल क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, ना हमारे माननीय जो विधायक हैं, सांसद हैं, वो इन सब चीज़ों को का बोझ लेके ढोते हैं कि अच्छा वहाँ 1 साल पहले घटना घट गई, उसका कारण ये था, तो फिर दूसरे डिस्ट्रिक्ट, दूसरे प्रांत में घटना घटी तो उसका भी कारण सेम था। हजारों हजार घटनाएं घटती हैं, उनके कारण लगभग सेम है, उनका निदान नहीं होता। कारण क्या है? आप भी सोच रहे होंगे कि कारण भी अलग अलग हो। नहीं, कारण एकदम अलग नहीं होते हैं। जैसे कोई रोग होता है, सपोज कर लीजिए कैंसर हो गया किसी को, अब उससे घातक तो इस समय कोई बीमारी नहीं है ह्यूमन बीइंग के बीच में, तो ये तमाम सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जिसमें दर्द होता है, बाल झड़ जाएंगे, स्किन खुजाएगी, तमाम तरह फोड़े फुंसी होगी, बहुत कुछ होता जाता रहेगा। अपच की समस्या होगी, ढेर सारी समस्याएं होंगी, सर दर्द की समस्या होगी, बदन दर्द की समस्या होगी, उलझन होगी, तनाव होगा। ये कारण क्या है? कैंसर। तो सर दर्द की दवा थोड़ी नहीं खाएंगे, जो सर दर्द की दवा खाएगा वो बेवकूफ़ है। दवा होगी कैंसर की, स्किन की दवा थोड़ी ना कोई कराने जाएगा। जो जान रहा है कैंसर है, कैंसर कारण ये सारी दिक्कतें हैं। लेकिन भारत में जो राजनीति 75 सालों से हो रही है, इतनी हास्यास्पद है कि आप देखिए ना कि हर नेता, चाहे वो सांसद हो, विधायक हो, कुछ भी हो, पार्टी में कोई स्थान रखता हो, एक लाइन में बोलते हैं, बस तटस्थता। तुरंत कोई घटना घटी, बस उस घटना के बारे में बात करो, तटस्थ हो जाओ। पूरे देश में हजारों नहीं लाखों घटनाएं घटती हैं रोज, दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं। उन सब का कारण मैं बोल रहा हूं केवल एकमात्र है, वो है राजनीतिक संवेदनहीनता। पूरे देश की जो राजनीति है वो संवेदनहीन हो गई। अब सवाल इस बात का है कि संवेदनहीन कैसे हो गई है इतनी ज़्यादा? उसके 2 कारण हैं। पहला कि भारत की जो निर्वाचन प्रणाली है, फर्स्ट पास्ट द पोस्ट की प्रणाली, वो वोट बैंक रूपी राक्षस को पैदा करती है, जिसके द्वारा जनप्रतिनिधि चुने जाते हैं, सांसद, विधायक, सभासद, जिला पंचायत सदस्य, बीडीसी, ग्राम पंचायत सदस्य। इनके चुनाव का जो तरीका है उसमें वोट बैंक बनता है फर्स्ट पास्ट द पोस्ट प्रणाली से। और दूसरा कारण क्या है कि जो ये जनप्रतिनिधि चुने गए ना, सांसद से लेकर ग्राम पंचायत सदस्य तक, तो इनके द्वारा जो चुना जाएगा प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मेयर, नगर पालिका अध्यक्ष, नगर पंचायत अध्यक्ष, जिला पंचायत अध्यक्ष, ब्लॉक प्रमुख, ग्राम प्रधान, कई प्रांत ऐसे हैं जहाँ ग्राम प्रधान ग्राम पंचायत सदस्य चुनते हैं।
जिस तरह मेयर के चुनाव में होता है, कहीं सभासद चुनते हैं तो कहीं डायरेक्ट चुना जाता है, इस तरह तमाम तरह की चुनाव की प्रणालियाँ बनाई गई। भारत की राजनीति का परिपक्वता है। तो ये जो जनप्रतिनिधि हैं, इनके द्वारा जब प्रधानमंत्री का चुनाव होता है, जैसे सांसद के द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली से प्रधानमंत्री का चुनाव, एमएलए के द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के द्वारा मुख्यमंत्री का चुनाव, जिला पंचायत सदस्य के द्वारा अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली के द्वारा जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव, बीडीसी द्वारा अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली से ब्लॉक प्रमुख का चुनाव। तो ये जो निर्वाचन प्रणाली है, ग्राम प्रधान का चुनाव, माननीयों ने बौद्धिक दिवालियापन का प्रदर्शन करते हुए उसको डायरेक्ट कर दिया, डायरेक्ट ग्राम प्रधान का चुनाव, जिस कारण गाँव में दो पक्ष हो गए, भारत पाकिस्तान जैसे दुश्मनी पाले, 24 घंटे लड़ने के लिए तैयार, एक दूसरे की जड़ खोदने के लिए तैयार। जिला पंचायत अध्यक्ष, ब्लॉक प्रमुख तो गुंडों के नाम राजनीतिक पार्टियों ने कर दिए, भाई लूटो, जितना लूटना हो, केवल हमारी रैली करा दो, जनता के द्वारा इकट्ठा करके, साधनों की इकट्ठा करके पैसा लगा दो, बस इतना है। तो ये जो चुनाव की प्रणाली हैं, इनके कारण से ये सारी चीज़ें इतना ज़्यादा विकराल रूप ले चुकी हैं। इन सारी समस्याओं के निदान के लिए मैंने मेरिटोक्रेसी इन डेमोक्रेसी का सिद्धांत प्रतिपादित किया है। चैनल में जाके आप मेरिटोक्रेसी इन डेमोक्रेसी का सिद्धांत भी जान सकते हैं विस्तार से। संक्षेप में मैं केवल इतना बोलना चाहूँगा, मेरिटोक्रेसी इन डेमोक्रेसी सिद्धांत में मेरिट को प्रश्रय दिया गया है। मेरिट किस चीज़ की? वोट प्रतिशत की। वोट प्रतिशत किसका? जो जनप्रतिनिधि अपने क्षेत्रों से चुने जाते वक्त प्राप्त करते हैं। तो अधिकतम वोट प्रतिशत पाने वाले 10% लोग ही प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, जिला पंचायत अध्यक्ष, ब्लॉक प्रमुख, ग्राम प्रधान, मेयर, नगर पालिका अध्यक्ष, नगर पंचायत अध्यक्ष के प्रत्याशी के रूप में खड़े हों, और शेष जो 90% उस पार्टी के या समर्थक गठबंधन के जो सदस्य हैं, वो उन 10% के लिए वोट करें, और उन 10% में जिसे सबसे ज़्यादा वोट मिल जाए वो आदमी प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मेयर, नगर पालिका अध्यक्ष, नगर पंचायत अध्यक्ष, जिला पंचायत अध्यक्ष, ब्लॉक प्रमुख, ग्राम प्रधान बने। प्रधानमंत्री के चयन में सांसद वोट करते हैं तो उनका 10%, इस तरह 10% जो सबसे ज़्यादा वोट पाए हैं विधायक, वो प्रत्याशी बने मुख्यमंत्री पद के, इस तरह ग्राम प्रधान तक। ये अगर सिद्धांत भारत के में लागू हो जाए तो जो पहली निर्वाचन प्रणाली फर्स्ट पास्ट द पोस्ट निर्वाचन प्रणाली, जिसके द्वारा वोट बैंक रूपी राक्षस पैदा होता है, और दूसरा जो है वो जो अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली को राजनीतिक पार्टियों ने घुमा के, तोड़ मरोड़ के, जहाँ जिस तरह इस्तेमाल होता है उस तरह करके, और प्रधानमंत्री से लेकर ग्राम प्रधान तक का चुनाव करा रहे हैं। ये दोनों समस्याएं दूर हो जाएंगी, तब ये तात्कालिकता नहीं रहेगी। जितनी भी घटनाएं हैं उनका कारण का निवारण हो जाएगा, और फिर क्या होगा कि घटनाएं बहुत कम हो जाएंगी। जो आज लाखों में हो रही हैं वो सैकड़ों में बचेंगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।